हेलो एवरीवन, अगेन आई वेलकम यू ऑल टू अ पार्ट टू ऑफ द सेम यूनिट, दैट इज ट्रांजिशन एंड इनर ट्रांजिशन एलिमेंट। आई होप आपने पिछला वीडियो देखा है। इफ नहीं तो आई एम प्रोवाइडिंग द लिंक इन द डिस्क्रिप्शन, प्लीज गो एंड वॉच इट। ओके, एंड दोज हु हैव आस्क्ड मी फॉर द ट्रिक्स, आई ऑलरेडी गिवन इट, प्लीज गो एंड चेक इट आउट। सो इन प्रीवियस लेक्चर we studied about d block elements, why they are known as transition elements and their position in the periodic table, as well we studied about electronic configuration, right? So what are d block elements? These are the elements in which last electron enters in d orbital of penultimate shell. And what is penultimate shell? It is nothing but one shell, that is n minus one shell. Okay, so where d block belong? It belongs to group number 3 to group number 12, and to which period? It belongs to fourth period, fifth, sixth and seventh. So your first transition series is also known as 3d series. It start from scandium, ends on zinc. Okay, your second transition series belongs to period 5 and also known as 4d transition series. Okay, it starts from yttrium and ends on cadmium. Your third transition series belongs to period number 6. It starts from lanthanum, but after lanthanum it's hafnium with atomic number 72, as the elements which are present between lanthanum and hafnium are place at the bottom of the periodic table in the first lanthanide series. Okay, so after lanthanum it's hafnium up to mercury, whose atomic number is 80. Your fourth transition series is also known as 6d series, which starts from actinium, whose atomic number is 89. After that it's rutherfordium 104 up to copernicium 112. I hope it is clear to all of you. We already discussed the electronic configuration, the general electronic configuration of each series. We discussed where it started, where it's end. Okay. Now the general electronic configuration of d block element is n minus 1d, 1 to 10, ns 1 or 2. Okay. I hope you remember all these things. Okay. Ye yaad rakhna hai aapko. So now we will move further. The electronic configuration हमने देखा था last. So electronic configuration of first transition series, 3D transition series. It starts from scandium. Atomic number is 21. So here we write the presiding inert gas, that is argon, whose atomic number is 18. इसके 18 हो गए तो अभी कितने बच्चे हैं आपके पास? You have near about 3 electron. Okay, जो कहाँ fill होंगे? They will go to 3d orbital. Okay, after that it's titanium. Whose atomic number is 22. Now what you have to do, you have to just go on adding one electron progressively to the 3d orbital. Ek ek electron kaha add karte jao 3d ऑर्बिटल में, 4s2 तो ऑलरेडी है, एक एक इलेक्ट्रॉन आपको सिर्फ इसमें ऐड करना है, तो टिटेनियम का हो जाएगा 3d2 4s2, वैनेडियम का 3d3 4s2, क्रोमियम का एक्सपेक्टेड इज 3d4 4s2, बट एक्चुअल इज 3d5 4s2. क्रोमियम शोज एबनॉर्मल बिहेवियर, एनोमलस बिहेवियर है क्रोमियम का, विच वी विल डिस्कस लेटर. ओके, मैग्नीज का इट्स 3d5 4s2, आयरन का 3d6 4s2, कोबाल्ट का 3d7 4s2, निकेल इट्स 3d8 4s2, अगेन कॉपर इट्स शो एबनॉर्मल बिहेवियर, एक्सपेक्टेड इज 3d9 4s2, बट एक्चुअल इज 3d10 4s2. ओके, एंड जिंक का है 3d10 4s2. आई होप आपको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्लियर हो चुके हैं ऑफ 3d सीरीज. ओके, फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज. So the next is
why chromium and copper show abnormal behavior. Okay, so the electronic configuration of chromium, whose atomic number is 24, expected configuration goes like argon 3d4 4s2, but the actual and the observed configuration is 3d5 4s1. इसका मतलब ये होता है, दैट मीन्स वन इलेक्ट्रॉन फ्रॉम 4s ऑर्बिटल शिफ्ट टू 3d ऑर्बिटल. सो दैट्स व्हाई द कॉन्फ़िगरेशन नाउ इट इज 3d5 4s1. अभी ऐसा क्यों हुआ? दिस इज बिकॉज ऑफ एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी रूल. व्हाट दिस रूल सेज, इट सेज दैट व्हेन द ऑर्बिटल आर डीजनरेट and they are half filled and full filled, they acquire or they achieve some more stability. Okay, now in this case d subshell mein kitne orbital hai? 5, 1 2 3 4 and 5. Okay, all they are at same energy level, that means sare orbital ka energy level same hai, they all are degenerate. Degenerate is nothing but having same energy level. Okay, so jab aapka configuration D5 हो जाएगा, that means half filled हो जाएगा, या फिर D10 हो जाएगा, that means completely filled हो जाएगा. So वो orbital they acquire some extra stability, they acquire some more stability. That's why electron will jump from 4s orbital to 3d orbital. तो ऐसे किसी भी orbital में 4s orbital का electron किसी भी orbital में jump नहीं कर सकता. You have to remember one thing. This happened only because the energy difference of 3d orbital and 4s orbital is very low. Okay, this is the reason why electron is able to jump from 4s to 3d. Because if agar orbital ka energy difference bahut zyada hai, to electron yahan se yahan par jump nahi kar payega. Wo energy level jo hai wo kam chahiye. In case of copper, we see the same thing. That means copper ka atomic number is 29. Expected configuration is 3d9 4s2. But observe and actual it is 3d10 4s1. Here also one electron from 4s is shifted to 3d. That means the configuration now it is completely filled and it achieve extra stability. 3d10 4s1. This is because the energy difference is very low and extra stability rule. Okay, समझ में आ गया सबको? चलो आगे चलते हैं. Occurrence of some d block elements. Now you have to remember one thing, that d block elements they can found in free state as well as in combined state. अभी free state का मतलब होता है they can found in pure state. Okay, और combined state का मतलब होता है you can found that elements in जैसे किसी ऑक्साइड के साथ मिलना, किसी सल्फाइड के साथ मिलना. ओके, दैट यू फाइंड दैट ओअर विथ सम सल्फाइड, लाइक सल्फाइड ओअर्स, ऑक्साइड ओअर्स. ओके, तो टिटानियम की बात करते हैं. टिटानियम यू फाइंड इट इन कंबाइंड स्टेट, दैट मीन्स आपको ओअर के फॉर्म में मिलेंगे इन द फॉर्म ऑफ ऑक्साइड. ओके, इसे बोलते हैं ऑक्साइड ओअर्स. दैट मीन्स ऑक्सीजन के साथ आपका मेटल कंबाइन है. It is also present in coal, clay, rocks, sand, etc. So these are the ores. I hope you know the difference between ores and minerals. Remember one thing, all ores are minerals, but all minerals are not ores. Ores are that minerals from which we can extract metal profitably. Okay, जिससे हम ज्यादा से ज्यादा metal extract कर सकते हैं, उसे हम क्या बोलेंगे? उसे हम ores बोलेंगे. सो वैनेडियम के कौन से ओअर्स है? वैनेडियम के जो ओअर्स है, दैट इज वैनेडाइनाइट एंड कैरोनाइट. ओके, इट इज आल्सो प्रेजेंट इन द फॉर्म ऑफ वैनडेट ऑफ लीड, जिंक, कॉपर. सम ऑफ द ओअर्स ऑफ क्रोमियम इंक्लूड क्रोमाइट, दिस यू हैव टू रिमेम्बर. क्रोमियम का कौन सा ओअर है? इट्स क्रोमाइट. मैग्नीज, यू मैग्नीज इज प्रेजेंट इन पैरालुसाइट ओअर MnO2, एंड यू नेवर फाउंड मैग्नीज इन फ्री स्टेट. Okay. Next is iron. Iron you can found in free as well as in combined state. आपको earth में मिलता है. आपने सुना होगा knife. आपने earth पढ़ा है ना geography में, right?
तो नाइफ सुना होगा, अर्थ इज मेड अप ऑफ सियाल साइमा नाइफ, राइट? तो Na इज फॉर निकेल, Fe इज फॉर आयरन, दैट मीन्स वी फाउंड आयरन इन अर्थ. देन कोबाल्ट इज यूजुअली एसोसिएटेड विथ निकेल एंड आर्सेनिक. नेक्स्ट इज निकेल इज फाउंड इन कोबाल्ट ओर्स. देन कॉपर इज प्रेजेंट इन रॉक, सॉयल, सी, मिनरल वाटर. देन ओअर्स, कॉपर के कौन से ओअर्स है? इट इज क्यूपराइट, Cu2O. देन जिंक इज फाउंड इन एसोसिएशन ऑफ सिल्वर, कॉपर, लीड, प्लैटिनम एंड इन देयर ओअर्स. सो आपको पूरा याद नहीं रखना है, एग्जाम में नहीं पूछा जाता, सिर्फ आपको ये याद रखना है कि मैग्नीज का कौन सा ओअर था. मैग्नीज का ओअर था पायरोलुसाइट ओअर, ओके. देन कॉपर का कौन सा ओअर है? क्यूपराइट ओअर. क्रोमियम का कौन सा था? इट्स क्रोमाइट. दिस थिंग यू हैव टू रिमेम्बर कि मैग्नीज आपको कभी फ्री स्टेट में नहीं मिलेगा, आयरन यू कैन फाउंड इन फ्री एंड कंबाइंड स्टेट. जस्ट गो थ्रू इट वंस, इट्स नॉट दैट इम्पॉर्टेंट. नेक्स्ट इज कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ ट्रांजिशन एलिमेंट्स. नाउ अभी हम ट्रांजिशन एलिमेंट पढ़ रहे हैं, तो इसमें क्या खासियत है, राइट? व्हाई वी आर स्टडिंग दिस ट्रांजिशन एलिमेंट, सो वो देखना पड़ेगा ना. सो नाउ लेट्स चेक इट आउट, व्हाट आर द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ ट्रांजिशन एलिमेंट. सो मोस्ट ऑफ द ट्रांजिशन एलिमेंट्स आर मेटल्स. अभी ये हमने बोला कि बहुत सारे ट्रांजिशन एलिमेंट्स जो है वो मेटल है, दैट मीन्स वो मेटालिक प्रॉपर्टीज शो करते हैं, राइट? अभी मेटालिक प्रॉपर्टीज कौन सी होती है? लाइक डक्टिलिटी, मेलियाबिलिटी, इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी, हाई टेंसाइल स्ट्रेंथ एंड मेटालिक लश्र. लश्र मतलब वो शाइन करते हैं, ओके. सेकेंड कैरेक्टरिस्टिक्स इज दे आर हैवी मेटल विथ हाइयर मेल्टिंग पॉइंट एंड बॉइलिंग पॉइंट एज वेल एज हाई हीट ऑफ वेपराइजेशन. मतलब ट्रांजिशन एलिमेंट्स के मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट कैसे होता है? हाइयर होते हैं. एज वेल एज हीट ऑफ वेपराइजेशन कैसा है? हाइयर है, ओके. थर्ड वन इज ट्रांजिशन एलिमेंट हैव हाइयर आयनाइजेशन एनर्जी एंड हाइयर डेंसिटी. नेक्स्ट इज दे आर कंपाउंड्स. किसके कंपाउंड्स? ट्रांजिशन एलिमेंट्स के कंपाउंड्स जनरली कंटेन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स एंड हेंस दे आर पैरामैग्नेटिक इन नेचर एंड फॉर्म कलर्ड कंपाउंड्स. आपने सुना होगा पैरामैग्नेटिज्म, डायमैग्नेटिज्म, फेरोमैग्नेटिज्म, ओके. तो पैरामैग्नेटिक में क्या होता है? देयर आर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन. इफ द कंपाउंड कंटेन्स सिंगल अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, दैट टाइम इट इज पैरामैग्नेटिक. एंड इफ द कंपाउंड कंटेन नो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, ऑल इलेक्ट्रॉन्स आर पेयर्ड, दैट टाइम इट इज नोन एज डायमैग्नेटिक कंपाउंड, ओके. तो इसके जो कंपाउंड्स है वो कैसे है? दे आर पैरामैग्नेटिक, दैट मीन्स दे कंटेन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन एंड दे फॉर्म कलर्ड कंपाउंड्स. दे शो वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट्स. नाउ जितने भी ट्रांजिशन एलिमेंट्स है वो बहुत सारी ऑक्सीडेशन स्टेट दिखाते हैं. लाइक कॉपर, कॉपर हमने देखा है Cu मोनोपॉजिटिव, Cu डायपॉजिटिव. कंसिडर मैग्नीज. मैग्नीज इज द एलिमेंट विच शो हाइएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ +7 इन 3D ट्रांजिशन सीरीज, ओके. इसका मैग्नीज का ऑक्सीडेशन स्टेट वैरी करता है फ्रॉम +1 to +7. तो सोचो कितने सारे ऑक्सीडेशन स्टेट मैग्नीज दिखा रहा है, ओके. नेक्स्ट इज दे हैव टेंडेंसी टू फॉर्म लार्ज नंबर ऑफ कॉम्प्लेक्सेस. नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स इज दे फॉर्म एलॉयज. व्हाट आर एलॉयज? व्हेन टू मेटल्स और नॉन मेटल्स कंबाइन टुगेदर टू फॉर्म अ कंपाउंड नोन एज एलॉय. तो ट्रांजिशन मेटल क्या फॉर्म करते हैं? दे फॉर्म एलॉयज. दे कैन ऑल्सो फॉर्म इंटरस्टिशियल कंपाउंड. इंटरस्टिशियल कंपाउंड मतलब व्हेन मेटल इज कंबाइनिंग विद सम स्मॉल मेटल और नॉन मेटल लाइक कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, बोरॉन. इन सब के साथ अगर आपका मेटल कंबाइन हो रहा है तो जो कंपाउंड बनेगा दैट इज इंटरस्टिशियल कंपाउंड. दे कैन ऑल्सो फॉर्म ऑर्गेनो मेटेलिक कंपाउंड, ओके. नाउ दे हैव गुड थर्मल एंड इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी. मेनी ट्रांजिशन एलिमेंट एक्ट एज अ कैटेलिस्ट. आपने देखा होगा पैलिडियम, राइट? देन प्लैटिनम, देन निकेल. ऑल दिस आर यूज एज कैटेलिस्ट और नॉट इन ऑर्गेनिक केमिस्ट्री. नंबर ऑफ रिएक्शन आर देयर इन विच वी यूज दिस एज अ कैटेलिस्ट. पैलिडियम, प्लैटिनम, निकेल. सो देयर आर नंबर ऑफ ट्रांजिशन एलिमेंट्स विच आर यूज एज कैटेलिस्ट. सो इस पे क्वेश्चन आता है लाइक डिस्क्राइब द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ ट्रांजिशन एलिमेंट्स या फिर गिव
3 to 4 characteristics of transition elements. So I listed here near about 10 characteristics. You just have to write 4 or 5. So it's very easy. So first one is they are metals. Most of transition elements are metal. They show metallic properties. Second one is they have higher melting point and boiling point. They have high heat of vaporization. Third one is they have high ionization energy and high density. Then they show variable oxidation state. The next one is their compounds generally contain unpaired electrons. They are paramagnetic in nature. The elements are able to form colored compounds. Then they can form alloys, interstitial compound, organometallic compound. Then they have good thermal and electrical conductivity. Then many transition element act as a catalyst. Hope you understood this. It's very easy. Okay, now we will see general trends in transition series. What are general trends? That is atomic radii, ionic radii, ionization enthalpy, melting point, boiling point, metallic character, oxidation state. We see all this trend with respect to transition element, particularly for 3D series. Okay, first transition series ke liye hum dekhenge. But usse pehle, let me give you a brief idea about the trends in periodic table. Periodic table mein train kaise vary ho raha hai, hum sabse pehle wo dekh lete, okay? So starting with atomic radius. So as you go from top to bottom in the periodic table, atomic radius increases. Why this is so? Because the number of electron shells are increasing, okay? But as you go from left to right in the periodic table, atomic radii decreases. Aisa kyun? Because in this, number of electron shell is constant, but number of electron are increasing in the same shell, right? Yahan pe same as you go across the period, kya hota hai? Shell constant hota hai, but usme ek ek electron add karte jaate hum log, hai na? So that why nuclear charge increase hoga. Agar nuclear charge increase hoga, that means radius डिक्रीज होगी. रेडियस क्या होता है? रेडियस इज नथिंग बट डिस्टेंस ऑफ न्यूक्लियस टू द आउटर मोस्ट शेल, राइट? ये आपका आउटर मोस्ट शेल है और द डिस्टेंस बिटवीन न्यूक्लियस एंड आउटर मोस्ट शेल इज नथिंग बट योर एटॉमिक रेडियस. ओके, सो व्हाट इज आयनाइजेशन एनर्जी देन? एटोमिक रेडियस से लिंक करो आयनाइजेशन एनर्जी को. आयनाइजेशन एनर्जी इज नथिंग बट इट इज द एनर्जी रिक्वायर्ड टू रिमूव द आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन. आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन इन द ग्राउंड स्टेट ऑफ एन एटम. कंसिडर दिस इज योर आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन. ओके, ये आपका शेल है, ये आपका शेल है एंड दिस इज आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन. तो इस इलेक्ट्रॉन को यहां से बाहर निकालने के लिए जितनी एनर्जी लगेगी, that is ionization energy. Abhi link atomic radius with ionization energy. Atomic radius kya bola humne? It is the distance between nucleus to the outermost shell, outermost electron. Okay, to ye distance jitna zyada rahega utna zyada nucleus aur electron ka attraction kam rahega, right? To attraction kam rahega तो वी रिक्वायर लेस एनर्जी टू रिमूव दिस आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन. हमको ये इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए कम एनर्जी लगेगी क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के साथ उतना अट्रैक्टेड नहीं है, राइट? बट इफ द एटॉमिक रेडियस इज लेस, अगर एटॉमिक रेडियस कम है, दैट मीन्स न्यूक्लियस और आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन का अट्रैक्शन कैसा है? ज्यादा है. वो इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के पास में है. तो अगर मुझे इस इलेक्ट्रॉन को यहां से बाहर निकालना है तो मुझे ज्यादा एनर्जी प्रोवाइड करनी पड़ेगी क्योंकि ऑलरेडी ये इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस की तरफ अट्रैक्टेड है. तो आई नीड टू गिव सम मच मोर एनर्जी टू दिस इलेक्ट्रॉन टू रिमूव द इलेक्ट्रॉन फ्रॉम द शेल. आया समझ में? सो इसीलिए एज द एटॉमिक रेडियस डिक्रीजेस, आयनाइजेशन एनर्जी इंक्रीजेस. एटोमिक रेडियस जैसे जैसे डिक्रीज होगी, दैट मीन्स डिस्टेंस जैसे जैसे कम होता जाएगा, वैसे न्यूक्लियस का और आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन का अट्रैक्शन बढ़ता जाएगा और जैसे जैसे अट्रैक्शन बढ़ेगा वैसे वैसे हमको ज्यादा एनर्जी प्रोवाइड करनी पड़ेगी टू रिमूव दैट आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन.
ओके होप यू अंडरस्टूड दिस. आपको याद नहीं करना, यू जस्ट हैव टू लिंक द कंसेप्ट विद वन अनादर. ओके व्हाट अबाउट इलेक्ट्रॉन अफिनिटी? इट इज सेम राइट. एज वी गो अक्रॉस द पीरियड फ्रॉम लेफ्ट टू राइट, इलेक्ट्रॉन अफिनिटी इंक्रीजेस. एज यू गो फ्रॉम लेफ्ट टू राइट, आयनाइजेशन एनर्जी इंक्रीजेस. देन व्हाट अबाउट टॉप टू बॉटम? आयनाइजेशन एनर्जी क्या होगी टॉप टू बॉटम? एटोमिक रिडाय आपका इंक्रीज हो रहा है टॉप टू बॉटम, तो आयनाइजेशन एनर्जी डिक्रीज होगी. सो एक्चुअली आयनाइजेशन एनर्जी इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू एटोमिक रेडियस. एटोमिक रेडियस इंक्रीजेस, आयनाइजेशन एनर्जी डिक्रीजेस. एटोमिक रेडियस डिक्रीजेस, आयनाइजेशन एनर्जी इंक्रीजेस. देन मेटालिक कैरेक्टर. एज यू गो फ्रॉम लेफ्ट साइड टू राइट साइड इन द पीरियोडिक टेबल अक्रॉस द पीरियड, मेटालिक कैरेक्टर डिक्रीजेस. ओके एंड फ्रॉम टॉप टू बॉटम इट इंक्रीजेस. सो नॉन मेटालिक कैरेक्टर इंक्रीजेस एज यू गो फ्रॉम लेफ्ट टू राइट, बट एज यू गो फ्रॉम टॉप टू बॉटम नॉन मेटालिक कैरेक्टर डिक्रीजेस. ऑब्वियसली दे आर इनवर्सली प्रोपोर्शनल. ओके मेटालिक एंड नॉन मेटालिक. आई होप इट इज अंडरस्टूड. ओके यहाँ पे भी दिया है आपको, एज यू गो अक्रॉस द पीरियड, एज यू गो फ्रॉम बॉटम टू टॉप आयनाइजेशन एनर्जी इंक्रीजेस. तो टॉप टू बॉटम क्या होगा? डिक्रीज होगा. क्यों डिक्रीज होगा? क्योंकि एटोमिक रेडियस इंक्रीज हो रही है. सो एटोमिक रेडियस इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू आयनाइजेशन एनर्जी. ओके यू हैव जस्ट रिमेंबर दिस रिलेशन एंड इट इज ओके. बाकी कुछ याद करने की जरूरत ही नहीं है आपको, अगर आपने सिर्फ इतना रिलेशन याद कर लिया तो. ओके सो नाउ वी विल सी द ट्रेंड ऑफ एटोमिक रिडाय एंड आयनिक रिडाय इन 3D ट्रांजिशन सीरीज, योर फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज. ओके तो अभी हमने पिछले साइड में देखा कि एटोमिक रिडाय अक्रॉस द पीरियड डिक्रीजेस एज यू गो फ्रॉम लेफ्ट साइड टू राइट साइड, तो यहाँ पे भी वही होना चाहिए है ना. बट इन दिस सीरीज द डी ब्लॉक एलिमेंट्स, द एटोमिक रिडाय ऑफ डी ब्लॉक एलिमेंट इज लोअर और इज स्मॉलर देन एस ब्लॉक एलिमेंट एंड इट इज बिगर देन पी ब्लॉक एलिमेंट बिकॉज इट इज इन बिटवीन एस एंड पी ना. आपका जो डी ब्लॉक है ये किसके बीच में है? ये एस ब्लॉक के बीच में है और पी ब्लॉक के बीच में है. तो जैसे जैसे आप लेफ्ट साइड से राइट साइड जाओगे एटोमिक रेडियस क्या हो रहा है? डिक्रीज हो रहा है. तो एस ब्लॉक में जो एलिमेंट्स है उनका एटोमिक रेडियस ज्यादा होगा, फिर डी ब्लॉक का थोड़ा कम होगा और फिर पी ब्लॉक का होगा. तो दिस इज द रीजन वी आर सेइंग दैट एटॉमिक रिडाय ऑफ डी ब्लॉक एलिमेंट इज स्मॉलर देन एस ब्लॉक एलिमेंट बट बिगर देन पी ब्लॉक एलिमेंट. ओके सो कंसिडर फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज कैडमियम टू जिंक वाली. ये जो ग्रीन कलर का डॉट, ये जो ग्रीन कलर का लाइन आपको दिख रहा है, दिस इज एटॉमिक रिडाय ऑफ फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज. ओके तो एज यू कम फ्रॉम कैडमियम देन हियर इट इज वैनेडियम, टिटानियम देन वैनेडियम एंड देन क्रोमियम. तो क्या हो रहा है? इट्स गोइंग ऑन डिक्रीजिंग, ग्रेजुअल डिक्रीज हो रहा है. ओके बट एज यू गो फ्रॉम क्रोमियम देन मैग्नीज देन आयरन देन कोबाल्ट देन निकेल. इतना ग्रेजुअल डिक्रीज हुआ क्या यहाँ पे जितना स्कैंडमियम टू क्रोमियम हुआ? नहीं हुआ एक्चुअली. इनफैक्ट इट इज नियर अबाउट सेम और नियर अबाउट कॉन्स्टेंट. ओके बट एट द एंड ऑफ द सीरीज इट इंक्रीजेस. Slight increase is there, but yeah, it increases. Okay, so you have to remember that in a series, the atomic radii gradually decreases from cadmium to chromium, but from chromium to copper, it is nearly constant. And then at the end of the series, there is slight increase. This thing you have to remember. डिक्रीज होता है बट यहाँ पे कंटिन्यूअस डिक्रीज नहीं है. दिस इज बिकॉज ऑफ टू रीजन. फर्स्ट वन इज न्यूक्लियर चार्ज एंड सेकेंड वन इज स्क्रीनिंग इफेक्ट विच इज ऑल्सो नोन एज शील्डिंग इफेक्ट. आई होप आपने ये पढ़ा है इन 11th स्टैंडर्ड. ओके वन मोर थिंग इज देयर विच इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस, दैट इज इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्शन. बिफोर गोइंग की न्यूक्लियर चार्ज क्या होता है, स्क्रीनिंग इफेक्ट क्या होता है, लेट मी गिव यू ब्रीफ आइडिया अबाउट स्क्रीनिंग इफेक्ट क्या होता है. ओके तो जैसे जैसे एज द एटॉमिक नंबर इंक्रीजेस, आप कैडमियम से जिंक की तरफ जाओगे राइट, तो क्या होगा? एटॉमिक नंबर बढ़ रहा है. एटॉमिक नंबर बढ़ रहा है दैट मींस एक एक इलेक्ट्रॉन बढ़ रहा है.
एक एक इलेक्ट्रॉन बढ़ रहा है तो उसके साथ साथ एक एक प्रोटॉन भी बढ़ रहा है। ओके, सो जैसे जैसे एटॉमिक नंबर बढ़ेगा न्यूक्लियर चार्ज भी बढ़ेगा, न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीजेस। तो जैसे जैसे न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज होगा वैसे वैसे आपका न्यूक्लियस क्या करेगा, इट विल अट्रैक्ट योर आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन इन इनवर्ड साइड। कंसिडर यहाँ पे आपका आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन है। ओके, तो जैसे जैसे आपका न्यूक्लियर चार्ज बढ़ेगा दैट मीन्स अट्रैक्शन बढ़ेगा किसके बीच का, न्यूक्लियस और लास्ट आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन के बीच का। तो क्या होगा, ये न्यूक्लियस इस इलेक्ट्रॉन को खुद की तरफ खींचेगा, राइट, पुल करेगा खुद की तरफ, इनवर्ड साइड में पुलिंग होगी। तो अगर इनवर्ड साइड में इलेक्ट्रॉन की पुलिंग होगी, अभी ये शेल यहाँ पर है तो थोड़ा आगे आने आ जाएगा ना, राइट। अभी इलेक्ट्रॉन कहाँ पे आएगा, यहाँ पर, क्यों, बिकॉज ऑफ अट्रैक्शन इट इज एक्सपीरियंसिंग फ्रॉम न्यूक्लियस बिकॉज ऑफ दिस न्यूक्लियर चार्ज। तो ये इतना क्या हुआ, डिक्रीज हो गया, आया समझ में। सो जैसे जैसे न्यूक्लियर चार्ज बढ़ेगा एटॉमिक रेडियस डिक्रीज होगी, दिस थिंग क्लियर है। ओके, देन कमिंग टू स्क्रीनिंग इफेक्ट। स्क्रीनिंग इफेक्ट क्या होता है, शील्डिंग इफेक्ट क्या होता है, इट इज नथिंग बट द इफेक्ट इन विच इनर इलेक्ट्रॉन शील्ड द आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन फ्रॉम द अट्रैक्शन ऑफ न्यूक्लियस। ओके, अभी ये आपका आउटर मोस्ट शेल है, कंसिडर दिस इज योर आउटर मोस्ट शेल, बट इस शेल के अंदर भी तो शेल है ना, देर आर नंबर ऑफ शेल। आपका 3D ट्रांजिशन सीरीज में योर आउटर मोस्ट शेल इज 4S, बट इनसाइड दिस 4S देर इज 3D, ओके, 3P, 3S, ये सारे शेल है या नहीं है, और इन सब में इलेक्ट्रॉन्स है, राइट। तो शील्डिंग इफेक्ट ये होता है कि 4s इलेक्ट्रॉन को न्यूक्लियस का अट्रैक्शन एक्सपीरियंस नहीं करने देना। कंसिडर एग्जाम्पल, कंसिडर ये एक सेलिब्रिटी है, ओके, और यहाँ पे बहुत सारी पब्लिक है, हम अपने फेवरेट हीरो को देख के बहुत क्रेजी हो जाते हैं लोग, है ना। सो लोग क्या करेंगे, ये पीपल लोग, ये पब्लिक क्या करेगी, इनको अप्रोच करने की कोशिश करेगी, राइट, अप्रोच करने की कोशिश करेंगे ना, हमारे फेवरेट स्टार है, हम डेफिनेटली अप्रोच करने की कोशिश करेंगे, बट इनके बीच में क्या है, देयर इज अ बैरियर, और ये बैरियर कौन है, बॉडीगार्ड्स, राइट। अब मुझे एक बात बताओ, ये बॉडीगार्ड्स इस पब्लिक को, सेलिब्रिटी को इतने आसानी से अप्रोच करने देंगे क्या, ऑफकोर्स नहीं देंगे, राइट, ऑफकोर्स वो पब्लिक को, सेलिब्रिटी को इतने आसानी से अप्रोच नहीं करने देंगे। तो ये बॉडीगार्ड क्या कर रहे हैं, दे आर स्क्रीनिंग द सेलिब्रिटी, दे आर स्क्रीनिंग द सेलिब्रिटी, वो शील्ड कर रहे हैं, प्रोटेक्ट कर रहे हैं सेलिब्रिटी को। यही हमारे न्यूक्लियस और इलेक्ट्रॉन के बीच हो रहा है, ये आपका न्यूक्लियस है, ओके, दिस इज योर इनर शेल, प्लीज अपोलॉजीज फॉर माई ड्रॉइंग हियर, एंड दिस इज योर आउटर मोस्ट शेल, कंसिडर आपका इलेक्ट्रॉन यहाँ पे है, दिस इज योर 4s इलेक्ट्रॉन, ओके। और अभी हम इलेक्ट्रॉन कहाँ ऐड कर रहे हैं, वी आर एडिंग इलेक्ट्रॉन टू द 3D, ओके, तो कंसिडर ये 3D है, और इसके अंदर और एक शेल है जिसके अंदर और इलेक्ट्रॉन्स है। तो ये इलेक्ट्रॉन्स क्या कर रहे हैं, व्हाट दिस इनर इलेक्ट्रॉन्स आर डूइंग, दे आर प्रोटेक्टिंग दिस आउटर इलेक्ट्रॉन फ्रॉम द अट्रैक्शन ऑफ न्यूक्लियस। इस आउटर इलेक्ट्रॉन को इतना अट्रैक्शन एक्सपीरियंस ही नहीं होगा न्यूक्लियस का बिकॉज ऑफ दिस इनर इलेक्ट्रॉन। इसको बोलते हैं स्क्रीनिंग करना, इसको बोलते हैं स्क्रीनिंग इफेक्ट और शील्डिंग इफेक्ट, ओके। सो नाउ यहाँ पे जैसे जैसे आप इलेक्ट्रॉन ऐड करोगे, हम इलेक्ट्रॉन किस में ऐड कर रहे हैं, वी आर एडिंग इलेक्ट्रॉन टू द डी ऑर्बिटल, एंड रिमेम्बर वन थिंग, एस पी डी एंड एफ, इन चारों ऑर्बिटल में से, सब शेल में से सबसे ज्यादा स्क्रीनिंग इफेक्ट किसका होता है, एस का होता है, उसके बाद पी का होता है, उसके बाद डी का होता है, उसके बाद एफ का होता है, यू हैव टू रिमेम्बर दिस। सबसे ज्यादा स्क्रीनिंग इफेक्ट किसका होगा, एस का, फिर पी का, फिर डी का, फिर एफ का। तो बिकॉज डी ऑर्बिटल के इलेक्ट्रॉन इतना शील्ड नहीं कर पाते, उसके वजह से क्या होता है, ये इलेक्ट्रॉन, आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन थोड़ा बहुत अट्रैक्शन एक्सपीरियंस करते हैं, बिकॉज डी इलेक्ट्रॉन्स आर नॉट दैट कैपेबल ऑफ प्रोवाइडिंग द शील्डिंग इफेक्ट,
ओके बट अगर यहाँ पे एस इलेक्ट्रॉन होते या पी इलेक्ट्रॉन होते तो ये बहुत ज्यादा शील्डिंग करते, ठीक है। तो अगर अट्रैक्शन हो रहा है, ये इलेक्ट्रॉन अट्रैक्शन फील कर रहा है, दैट मींस अगेन ये क्या करेगा, थोड़ा अंदर आ जाएगा, राइट, न्यूक्लियस उसको खुद की तरफ खींच लेगा, इट विल पुल दैट इलेक्ट्रॉन इन इनवर्ट साइड, तो यहाँ पे फिर से डिक्रीज हो गया, राइट। तो अभी जब हम यहाँ पे आते हैं, क्रोमियम एंड कॉपर पे आते हैं, ओके, स्कैंडमियम टू क्रोमियम न्यूक्लियर चार्ज क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। तो न्यूक्लियर चार्ज जैसे जैसे इंक्रीज होगा वैसे वैसे एटॉमिक रेडियस डिक्रीज होगी, अभी हमने देखा ऐसा क्यों होगा। ओके, इफ वी गो फ्रॉम क्रोमियम टू कॉपर तो क्या होता है, न्यूक्लियर चार्ज और स्क्रीनिंग इफेक्ट दोनों इक्वल हो जाते हैं। ओके, यहाँ पे क्या होगा, आपका न्यूक्लियर चार्ज भी बढ़ रहा है, आपका स्क्रीनिंग इफेक्ट भी बढ़ रहा है, तो दोनों एक दूसरे को अपोज करने की कोशिश कर रहे हैं, आपका स्क्रीनिंग इफेक्ट आपका न्यूक्लियर चार्ज दोनों क्या कर रहे हैं, एक दूसरे को अपोज कर रहे हैं। बट जब हम क्रोमियम से कॉपर तक आएंगे, दे हैव इक्वल वैल्यूज, लाइक न्यूक्लियर चार्ज भी उतना ही होगा और स्क्रीनिंग इफेक्ट भी उतना ही होगा, तो ना इंक्रीज होगा और ना डिक्रीज होगा। सो दैट्स व्हाई क्रोमियम और कॉपर की एनर्जी एटॉमिक रिडाई क्या है, इक्वल है। ओके, बिकॉज ऑफ न्यूक्लियर चार्ज इज इक्वल्स टू स्क्रीनिंग इफेक्ट। नो डाउट एज वी आर गोइंग टू एडिंग इलेक्ट्रॉन इन एन माइनस वन डी ऑर्बिटल, स्क्रीनिंग इफेक्ट इंक्रीजेस, बट ये स्क्रीनिंग इफेक्ट उतना ज्यादा नहीं है बिकॉज वी आर एंटरिंग इलेक्ट्रॉन इन डी ऑर्बिटल, ये उतना ज्यादा शील्ड नहीं कर पाता, दैट्स व्हाई न्यूक्लियर चार्ज विल गेट इक्वल टू स्क्रीनिंग इफेक्ट। ओके, देन लास्टली इंक्रीज क्यों हो रहा है, अभी लास्ट में इलेक्ट्रॉन स्टार्ट पेयरिंग, हमने इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिग्रेशन देखा है, इन केस ऑफ कॉपर एंड जिंक ऑलमोस्ट ऑल इलेक्ट्रॉन्स आर पेयर्ड, तो अगर सारे इलेक्ट्रॉन पेयर है तो क्या होगा, देयर इज इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्शन, नो डाउट न्यूक्लियर चार्ज तो बढ़ेगा, बट न्यूक्लियर चार्ज से ज्यादा क्या हो रहा है, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्शन इज मोर देन न्यूक्लियर चार्ज, एंड दिस इज द रीजन वाई इलेक्ट्रॉन क्लाउड एक्सपांड। जब इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्शन होता है तो इलेक्ट्रॉन क्या करता है, इलेक्ट्रॉन दूर जाने की कोशिश करते हैं एक दूसरे से। तो जब इलेक्ट्रॉन एक दूसरे से दूर जाएंगे, दैट मीन्स इलेक्ट्रॉन क्लाउड क्या होगा, एक्सपांड होगा, इलेक्ट्रॉन क्लाउड एक्सपांड हो रहा है, दैट मीन्स इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस से दूर जा रहा है, इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस से दूर जा रहा है, दैट मीन्स एटोमिक रेडियस इंक्रीज हो रही है। ओके, आई होप इट इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू। स्कैंडमियम टू क्रोमियम न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीजेस, दैट्स वाई एटोमिक रिडाई डिक्रीजेस, फ्रॉम क्रोमियम टू कॉपर न्यूक्लियर चार्ज एंड स्क्रीनिंग इफेक्ट दे कंपीट विथ ईच अदर, दे अपोज ईच अदर, बट एट अ टाइम एट वन टाइम दे आर इक्वल। ओके, दैट्स वाई क्रोमियम और कॉपर का एटोमिक रिडाई वी कैन सी नो चेंज इन एटोमिक रिडाई, ओके, दैट इज कॉन्स्टेंट। इन केस ऑफ कॉपर टू जिंक इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्शन इज मोर देन न्यूक्लियर चार्ज, दैट्स व्हाई इलेक्ट्रॉन क्लाउड विल एक्सपांड एंड द डिस्टेंस ऑफ आउटरमोस्ट इलेक्ट्रॉन टू द न्यूक्लियस इंक्रीजेस एंड एटॉमिक रेडियस इंक्रीजेस। नो डाउट देयर इज स्लाइट इंक्रीज, बट यस इट इज इंक्रीजिंग। इन केस ऑफ 3D, 4D ट्रांजिशन सीरीज एंड 5D ट्रांजिशन सीरीज, ये जो ब्लू कलर है और ये जो रेड कलर में है, यू सी द सेम ट्रेंड। ओके, सो दिस इज व्हाट हैपनिंग विद एटॉमिक रेडाई अक्रॉस द पीरियड। व्हाट अबाउट द ग्रुप, सो द एटॉमिक रेडाई इंक्रीजेस डाउन द ग्रुप, एटॉमिक रेडाई क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। तो जैसे आप स्कैडमियम से एट्रियम तक आओगे तो एटॉमिक रिडाई क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा, दैट मींस सेकंड ट्रांजिशन सीरीज की जो एटॉमिक रिडाई है वो फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज से ज्यादा होगी। ओके, इंक्रीजेस। नाउ इफ वी गो फ्रॉम सेकंड ट्रांजिशन सीरीज टू थर्ड ट्रांजिशन सीरीज, ओके, यहाँ पे आपका स्कैंडमियम है, देन यू हैव एट्रियम, देन यू हैव लैंथेनम। ओके, तो जैसे जैसे आप नीचे आ रहे हो, स्कैंडमियम टू एट्रियम, देन एट्रियम टू लैंथेनम, एटॉमिक रिडाई इंक्रीज हो रहा है, राइट। तो सेकेंड ट्रांजिशन सीरीज की जो एटॉमिक रिडाई है वो फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज से ज्यादा है, बट वी टॉक अबाउट थर्ड ट्रांजिशन सीरीज, इट इज नियर अबाउट सेम टू सेकेंड ट्रांजिशन सीरीज एक्सेप्ट दैट ऑफ
lanthanum, and this is due to lanthanide contraction, which we discuss later in the chapter. Okay, so the atomic radii of the element of second and third transition series are nearly same, except lanthanum. Lanthanum ko chhod kar, baki ke jo hai, hafnium up to mercury. और यहाँ पे कौन सा है आपका, जर्कोनियम, नियोबियम, मॉलिब्डेनम, टेक्नीशियम, रूथियम, रोडियम, इनकी और इनकी एटॉमिक रेडाई नियर अबाउट सेम है. ये क्यों है? बिकॉज ऑफ लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन, विच वी डिस्कस लेटर इन द यूनिट. आई होप आपको ये ट्रेंड समझ में आ गया है. प्लीज रिवाइज इट वंस फ्रॉम योर बुक कि क्या होता है, एक्सप्लेनेशन पढ़ लो. It is quite easy. Just you have to remember कि nuclear charge क्या होता है, screening effect क्या होता है, और इनका atomic radii के साथ क्या relation है. Okay? अगर आपको ये समझ में आता है तो there is nothing to learn about it. इसके बारे में कुछ learn करने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको. Just remember the concepts. So next is ionic radii. Ionic radii में क्या होगा? What happened in ionic radii? Ionic radii is same, that of ionic radii show the same train that of atomic radii. Okay, अभी ionic radii मतलब ions होते हैं. अभी आपके पास ये metal है, consider. Okay, इस metal में से एक electron remove कर दिया मैंने, तो ये क्या बन जाएगा, M positive, that means it becomes cation. Okay, तो it is an ion or not? अगर मैंने एक electron add कर दिया तो क्या हो जाएगा, आपका मेटल बन जाएगा. और इस मेटल में मैंने एक इलेक्ट्रॉन ऐड किया तो क्या बन जाएगा, अनायन. तो क्या बन जाएगा, अनायन. तो इनकी जो आपकी ये है आयनिक रेडियस है, दैट वी हैव टू सी कि क्या होगा. ओके, तो इसमें क्या होता है, दे शो द सेम ट्रेन एज दैट ऑफ योर एटॉमिक रेडियस. ओके, so here you can see, as you go from cadmium to zinc, ये atomic radii है, okay? It decreases 161, 145, 131, 129. अभी यहाँ पे देखो, it's near about constant, 124, 125, 125, right? ये constant है. और copper से zinc में increase हुआ है. Now ionic radii की बात अगर हम करें, so let's talk about for a given element पे. अगर कंसिडर आपको स्कैडमियम दिया है और स्कैडमियम की आपको दो ऑक्सीडेशन स्टेट दी है, स्कैडमियम डाई पॉजिटिव एंड स्कैडमियम ट्राई पॉजिटिव. तो जैसे जैसे ऑक्सीडेशन स्टेट इंक्रीज होगी, वैसे वैसे आयनिक रेडाई डिक्रीज होगी. टिटेनियम का यहाँ पे वैल्यू दिया है दोनों का. टिटेनियम डाई पॉजिटिव में इट्स 90 एंड टिटेनियम ट्राई पॉजिटिव में इट्स 76. व्हाई दिस इज सो, बिकॉज न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज हो रहा है. ओके, पहले टिटेनियम में कितने इलेक्ट्रॉन थे, 22 इलेक्ट्रॉन थे. इन केस ऑफ डाई पॉजिटिव कितने हो गए, 3d और कॉन्फ़िगरेशन क्या था टिटेनियम का, 3d2 4s2, राइट? तो डाई पॉजिटिव में क्या होगा, 4s0 हो गया. और यहाँ पे कितने इलेक्ट्रॉन बचे, दो इलेक्ट्रॉन. तो अभी आपके पास प्रोटॉन उतने ही हैं, प्रोटॉन आपके पास कितने हैं, 22, लेकिन इलेक्ट्रॉन कम हो गए, राइट? इलेक्ट्रॉन कम हो गए, दैट मींस अभी न्यूक्लियस अपना उतना न्यूक्लियर चार्ज बचे हुए इलेक्ट्रॉन्स पे ये कर रहा है, एक्सपीरियंस करवा रहा है. ओके, सो ऑब्वियसली वो ज्यादा करेगा. सो दैट्स व्हाई एज अ न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीजेस आयनिक रेडाई डिक्रीजेस. अभी ऑक्सीडेशन में एक और इलेक्ट्रॉन कम हो गया, एम ट्राई पॉजिटिव में, टिटेनियम ट्राई पॉजिटिव में एक और कम हो गया इलेक्ट्रॉन. तो अभी जो लास्ट आउटरमोस्ट इलेक्ट्रॉन था उनपे ज्यादा अट्रैक्शन फील कर रहे हैं वो लोग न्यूक्लियस के, न्यूक्लियस से, तो वो और अंदर की तरफ आएंगे. सो दैट्स व्हाई अगेन रेडाई डिक्रीजेस. दिस थिंग यू हैव टू रिमेम्बर. एंड इफ वी कंसिडर ऑक्सीडेशन स्टेट फॉर अ गिवन ऑक्सीडेशन स्टेट, लाइक सारे के सारे एलिमेंट्स आपके डाई पॉजिटिव स्टेट में है, तब क्या होगा, एट दैट टाइम ऑल्सो आयनिक रेडाई डिक्रीजेस, बिकॉज विद द इंक्रीज इन इफेक्टिव न्यूक्लियर charge from titanium dipositive to copper dipositive. Okay, so now in the given period, transition element have small ionic radii than representative elements.
So you just have to remember ionic train is similar to that of atomic train as you go across the